तुम्हें क्या हुआ है भाई, मैं बता रहा हूँ तुम्हें, इतनी ज्यादा स्ट्रीम में देख रहा हूँ ना मैं बीच में भाई, ये लोग खेल रहे होते हैं वहां पर गेम, वो क्या कहते हैं उसे, गॉड ऑफ वॉर, वो रैग्नारॉक नया गेम आया है भाई। नींद में तबीयत खराब थी, 100 दवाइयाँ एक बारी की खा रहा हूँ मैं, और नींद में भाई वहां पर अमेजोन से मंगा दिया, क्या कहते हैं उसे, रैग्नारॉक गेम। मुझे तो होश ही नहीं है मैंने कुछ मंगा रखा है। 3 दिन बाद सुबह को कॉल आ रहा है, भैया ये आपका पार्सल आया था। मैंने कहा कौन सा पार्सल, मैंने तो कुछ मंगाया नहीं। मैंने कहा किसी ब्रांड ने फ्री में कुछ भेज दिया क्या? मैंने कहा क्या लिखा है उसमें? उसने बोला ये कुछ तो गेम ऑफ, क्या कहते, गॉड ऑफ वॉर जैसे। मैंने कहा अच्छा भाई गेम मंगा दिया है, PS5 ही नहीं है, प्ले स्टेशन ही नहीं है, गेम मंगा दिया है भाई ने। किसमें? कफ सिरप के नशे में।